बताओ, डबल ऑप्शन की मशीन है, पूरा बताओ। गोदरेज की ये डबल ऑप्शन की मशीन है। इसमें कोई भी दो चीज़ें आप निकाल सकते हैं, टी एंड कॉफ़ी। सिंपल आपने बटन प्रेस करना है, टी कॉफ़ी। इसमें हाफ कप का भी ऑप्शन है और हॉट वाटर का भी ऑप्शन है। इसमें आप हॉट वाटर भी दे निकाल सकते हैं। ओपन करना, इसमें ये एक बॉक्स में आप कोई भी एक बेवरेजेस रख सकते हैं, दूसरे बॉक्स में दूसरा बेवरेजेस डाल सकते हैं आप। फुली ऑटोमेटिक मशीन है। पानी की बोतल इसमें ऊपर आ जाती है और 1 साल की मशीन की वारंटी रहती है।